कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सुबह बहुत जल्दी जाग जाते हैं, तो ऐसा इंसान जो सुबह बहुत जल्दी उठ जाता है उसको कहा जाता है एन अर्ली बर्ड। माई फ्रेंड इज एन अर्ली बर्ड, यानी कि मेरा दोस्त सुबह बहुत जल्दी जाग जाता है। और ऐसा इंसान जो बहुत देर तक रात में जागता रहता है उसको कहा जाता है अ नाइट आउल। अ नाइट आउल। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो रात तक फोन चलाते रहते हैं, तो उनको कहा जाता है अ नाइट आउल। जैसे कि मोहिनी इज अ नाइट आउल, यानी कि मोहिनी रात में देर रात तक जागती रहती, पता नहीं क्या करती है लेकिन जागती रहती है। सो सिंपल।